तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज मैंने ट्रैक्टर मॉडिफाई करने के लिए मेरे को कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि ग्लू, कार्डबोर्ड। तो गाइस चलो मैं ट्रैक्टर दिखाता हूँ कितना मॉडिफाई है। तो गाइस मतलब आपको ट्रैक्टर है, इसका ये मैंने लगा दिया है पार्ट, तो इसके ऊपर इसको निकाल के इसको करना पड़ेगा मॉडिफाई। चलो करते हैं इसको। इस तरह से लगेगा इसके डीजे, इस तरह से। तो भाई इसको मैं मॉडिफाई करता हूँ जल्दी से, बहुत टाइम लगता है। चलो करते हैं मॉडिफाई। चलो इस करते हैं मॉडिफाई। लाना मुझे चलो। तो बस मैं मिलता हूँ उसको मॉडिफाई करने के बाद। तो इतनी मेहनत करनी है, फाइनली डीजे बन चुका है। अगर आपको भी देखना है तो मैं आपको दिखाता हूँ जल्दी से। देखो 1 2 3 को देख सकते हो, मैंने बहुत मेहनत करी इसके लिए। तो इसके लिए लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।